दोस्तों, ऐसा तो आपके साथ बहुत बार हुआ होगा कि अक्सर जैसे ही आप खाना खाते हैं या ऐसे ही अचानक से हिचकी आने लगती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है आखिर ये हिचकी आती क्यों है? तो आइए जानते हैं। दोस्तों, कई बार हम बहुत जल्दबाजी में खाना खाते हैं और ज्यादा भी खा लेते हैं, और ऐसे ही जल्दबाजी में खाने और ज्यादा खाने के कारण ही हिचकी आती है। और हाँ, कार्बोनेटेड ड्रिंक या बहुत अधिक शराब पीने से भी हिचकी आती है। लेकिन जैसे ही आप एक गिलास ठंडा पानी पिएंगे तो हिचकी रुक जाएगी। दोस्तों, क्या इससे पहले ये फैक्ट आपको पता था? कमेंट में जरूर बताना। जय हिंद।